हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। आज मैं आपसे बात करने वाला हूँ 50,000 के पीसी बिल्ड के बारे में, जो कि मैंने देखा है अमेज़ोन पे। तो चलिए अमेज़ोन पे चलते हैं। ये है अमेज़ोन। ये 50,000 का सेटअप है। तो सेटअप पे हमारा सबसे पहले आ जाते हैं ग्राफिक कार्ड पे। तो ग्राफिक कार्ड हम लोग ने चूज़ किया जोटैक का 1063 GB। मैं ये रीलोड कर लूँ। हाँ गाइस, तो ये ग्राफिक कार्ड हम लोग ने चूज़ किया है जोटैक का GeForce 360 सॉरी 1060, जो कि 3 GB का है। तो वो 30,000 के अराउंड मिल रहा है ये आपको जोटैक का। तो ये बहुत ही अच्छी डील लगी मुझे, तो मैंने सोचा ये कर लूँ। 6050 लेने का कोई मतलब भी नहीं बनता, इसीलिए हम लोग ने ये चूज़ किया। ये आपके हाई लेवल की एडिटिंग और स्ट्रीमिंग के लिए भी बहुत काम आ सकता है, तो दैट्स व्हाई वी चूज़ दिस। तो अब चलते हैं हम अपने मदरबोर्ड के ऊपर। तो मदरबोर्ड हम लोग ने चूज़ किया है MSI B450 Pro गेमिंग मदरबोर्ड। तो ये कुछ 7,000 का है और ये कुछ ऐसा दिखता है। ये कुछ ऐसा दिखता है। लोड हो रहा है गाइस, आपको दिखा दूँ। तो कुछ ऐसा दिखता है ये। यहाँ पे इसके साथ सॉकेट्स है, यहाँ पे रैम 6 है और ये राइजन के लिए भी कंपैटिबल है। और हम लोग का प्रोसेसर राइजन का ही होने वाला है। तो प्रोसेसर पे चलते हैं। प्रोसेसर हमने ले लिया AMD का राइजन 5 24 GB RX Vega 11 ग्राफिक्स। तो इसमें ग्राफिक्स प्री इंक्लूडेड है, बट आप इसमें वो भी कर इंटीग्रेटेड सॉरी डेडिकेटेड लगा सकते हैं इस पे। तो इसमें 4 कोर 8 थ्रेड्स अनलॉक्ड है। फ्रीक्वेंसी ये है, अगर आप इसको ओवरक्लॉक करें तो ये 5000 तक जा सकता है। और सॉकेट टाइप M4 स्टेल्थ कूलर है इसमें। तो ये बहुत ही अच्छी चॉइस रहेगी आपको 50,000 के बिल्ड के लिए। तो अब रैम पे आ जाते हैं। रैम हम लोग ने लिए कॉर्सेयर विगजेंस LPX 16 GB की दोस्त मतलब सॉरी 8 GB की दो स्टिक, जो कि DDR4 मेमोरी है। तो ये हम लोग को पड़ी 7,000 में। ये मुझे बहुत ही अच्छी डील लग रही थी 7,000 में, इसीलिए मैंने ये चूज़ किया। तो अब हम लोग हार्ड ड्राइव पे चलते हैं। हार्ड ड्राइव ये 1.5 टेराबाइट की एक्सटर्नल हार्ड डिस्क है। तो वेस्टर्न डिजिटल एक WD कंपनी उसकी तरफ से है। तो ये हम लोग ने इस पे चूज़ किया है। तो पावर सप्लाई हम लोग ने लिया है कूलर मास्टर का 550 वॉट का। तो ये हम लोग का कूलर होगा 4000 की रेंज में, आपको ये भी मिल जाएगा। अगर आप ये सारी चीज़ें ऑफलाइन मार्केट से परचेज करते हैं तो आपको ये कम में भी मिल सकता है। तो अब हम लोग अपने केस पे आ जाते हैं। तो केस के लिए मैंने चूज़ किया है एंटिक गेमिंग विंड पावर। तो ये मुझे 3,000 से 4,000 के बीच में सबसे बेस्ट लगा, क्योंकि इसमें आपको बहुत सारी फीचर्स मिल जाते हैं। कि जैसे कि ये इसका आउटर जो मैश डिज़ाइन है, ये आपका एयर सर्कुलेशन अच्छा होगा, जिससे कि आप ओवरक्लॉक करेंगे तो आपका ज़्यादा हीट नहीं होगा। तो ये आपका पीछे से 1 2 3 और 3 तीसरा फैन पीछे है। तो ये 3 फैन प्री इंक्लूडेड आता है और शेप भी इसका काफ़ी अच्छा है, दिखने में भी अच्छा ही लगता है। तो हम लोग ने ये चूज़ किया एंटिक का। ये मैश डिज़ाइन आपका एयर सर्कुलेशन के लिए बहुत ही अच्छा है। तो ये हो गया हम लोग का 50,000 का बिल्ट। अगर आपको कुछ एक्स्ट्रा आपके पास है और आपको स्ट्रीमिंग करनी गेम्स की, तो ये 50,000 का बिल्ट आपको बहुत ही फायदेमंद रहेगा। अगर आपको अपनी तरफ से कोई चीज़ ऐड करनी है, SSD ऐड करनी है, तो आप कर सकते हैं, वो आपको पड़ेगी। मैंने इस बजट के लिए SSD यूज़ नहीं की, क्योंकि यहाँ पे हम लोग सब लोग गेमर्स हैं। तो हम लोग गेमिंग करेंगे तो जो गेम स्टोर करेंगे वो होंगे 40-50 GB के। अब एक गेम तो हम स्टोर करेंगे नहीं। तो 120 SSD लेने का मतलब ही नहीं बनता है, क्योंकि उसमें गेम भी रहेगा, तुम्हारा विंडोज़ भी रहेगा, तो उसमें सेंस नहीं बनता है। तो इसीलिए हम लोग ने हार्ड ड्राइव चूज़ किया, भले ही आपका गेम 10 सेकंड बाद लॉन्च हो। तो बट अगर किसी को अपने अपने लिए चाहिए, अगर किसी को ये SSD, तो वो ऐसे ले सकता है। और ये हो गया हम लोग का 50,000 का सेटअप कंप्लीट। थैंक यू गाइस फॉर वॉचिंग। और मेरे गेम प्ले वीडियोस आपको मिलेंगे
मेरे वो दूसरे चैनल पे जिसका नाम है तनिष गेमिंग। तो थैंक यू गाइस फॉर वॉचिंग, बाय।